तो ये बैकग्राउंड में जो आवाज़ आ रही है हमारी इसी पैरट की है। सही है जी। तो चलें जी वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि रिंग नेक परिंदे के बहुत ज़्यादा शौकीन होते हैं और घर में रखा होता है बोलना सिखाने के लिए। छोटा सा बच्चा लाते हैं, बहुत मुश्किलों से उसको पाल के थोड़ा बहुत बड़ा करते हैं। बाद में उनका ये सवाल होता है कि यार ये किस एज में बोलना शुरू करेगा, कब जाके हमें ये कॉपी करेगा। अच्छा, यहाँ पे एक कन्फ्यूजन ये भी है कि बहुत सारे लोगों ने ये गलत बयानी की होती है कि जो रिंग नेक है ना, इसके अंदर जिसके रिंग आ जाती है, ये गानी बन जाती है, वो बोलता है, जिसके नहीं बनती वो नहीं बोलता। क्योंकि ये मैंने भी बहुत दफ़ा सुना है, ये सरासर गलत है। जिसके रिंग होता है वो भी बोलता है, जिसके नहीं होता वो भी बोलता है। अब इन दोनों में डिफरेंस बता दूं, जिसके रिंग होता है वो मेल होता है, जिसके नहीं होता वो फीमेल होती है। इसमें ये नहीं है कि रिंग होगा तो बोलेगा, नहीं होगा तो नहीं, वो बोलेगा ज़रूर। अब दूसरी बात रहेगी इन